महाभारत में प्रसंग है, कुत्ते को रोटी देना महाराज जी ये महापुण्य है। कुत्ते को जरूर रोटी दें। यदि आपके द्वार पर कोई कुत्ता बैठा है उसको रोटी जरूर दें, क्योंकि वो बिना झोली का फकीर है। उसके पास थैला नहीं है कि वो खा भी लेगा और साथ के लिए 2 दिन के लिए रह भी जाएगा। यदि घर के आंगन में कोई बिना झोली का फकीर आता है, उसका नाम कुत्ता है, इसको श्वान कहते हैं। जरूर रोटी दें। कुत्ते को रोटी देना ये जैसे पहली रोटी गाय को होती है, दूसरी रोटी हमारे यहाँ जो